उर्दू टीचर के महजद सामिन असलैकम आज के वीडियो में हम बात करेंगे तजरीदियत के हवाले से तजरीदियत को अंग्रेजी में एबस्ट्रक्शनज्म कहते हैं इससे मुराद कोई ख्याली कैफियत है जिसे महसूस किया जा सके छुआ ना जा सके तजरीदियत के अनासर में उमूमियत शामिल है मिसाल के तौर पर हम ये कहें कि मुसन्निफ़ हसास होता है तो ये तजरीदियत है क्योंकि इसमें उमूमियत शामिल है और अगर किसी खास मुसनफ का नाम लेकर कहा जाए कि सादत हसन मिन्टू हसास है तो फिर ये तजरीदियत के जुमरे में नहीं आएगा क्योंकि ये बात ख़ास हो गई जब हम अफसाने में तजरीदियत की बात करें तो इसमें कहानी को हकीकी अंदाज में पेश नहीं किया जाता बल्कि मुसनफ के लाश में उभरने वाले ख्याल को कहानी की शिकल में पेश की जाती है तजरीदी अफसानों के हवाले से सलीम अख्तर कहते हैं अपनी खास सूरत में तजरीदी अफसाने को फिल्म ट्रेलर से मुशाबह करार दिया जा सकता है फिल्म के बरक्स ट्रेलर में न तो वाक़ात मनत रबत में मिलते हैं और न ही इसमें जमान को मलहूज रखा जाता है इसके बावजूद ट्रेलर तमाम फिल्म का एक मजमू मगर मुहिम दे जाता है यही हाल तजरीदी अफसाने का है रिवायती अफसाने में वाकयात की कड़ियाँ जोड़ने के लिए प्लाट और उनमें मनतकी रब्त रखने के लिए जमानी तसलसल बरकरार रखना लाजिम है तजरीदी अफसाने में शूर हाल और तहत शूर माजी के साथ साथ लाशूर भी घटमट नजर है तजरीदी अफसाने में प्लाट किरदार और बायात के तसलसल की तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं दी जाती बल्कि इंसानी जहन में पैदा होने वाले ख्याल को कोई भी मुसनफ लिखता जाता है खालिदा हुसैन के अफसानों में इसकी मिसाल देखी जा सकती है खालिदा हुसैन अपने बाज अफसानों में बगैर किसी किरदार का नाम लिए हकी अंदाज में लिखने के बजाय जहन में उठने वाले ख्याल को लिखती जाती है तजरीदियत के ताल्लुक ऐसी अफसाना लिखने वाले न तो वहद लिहाज रखते हैं न वाक़्यात की कड़ियाँ जोड़ने की शर्त को मद्द रखते हैं। उनके लिए प्लाट और वक्त का तसलसल भी जरूरी नहीं तजरीदी अफसाना नगार किसी वाकई की तशरी नहीं करता बल्कि अपने ख्याल लिखता जाता है और कारी अलामतों और इशारों की मदद ऐसी अफसाना नगार के असल मकसद तक रसाई हासिल करने की कोशिश करता है खालिद हुसैन के अफसानेमा ऐसी एक मिसाल देखिए शुरू शुरू में मुझे इस गदले पानी और काई जमी फिसलनी दीवारों से कुछ वहशत होती थी हाँ मुझे याद है सांस लेते हुए हवा में अजीब सी बरसात भी आती थी मैं अपने जिस्म को हर वक्त सुखेड़ कर रखता था नहीं चाहता था कि मैं इस गदले पानी और काई में लतपत हूँ मुझे तो इनका छू जाना भी अच्छा न लगता था चुनाचे दिन रात अपने आप को सुखेड़ सुड़ कर मेरा तमाम जिसम इसकी एक एक नस टूटने के करीब थी यूं जैसे किसी चीज को दोनों किनारों से पकड़कर खींचा जाए आखिरी हद तक और बस अब वो तड़पने के करीब हो मगर कुछ ही अरसे बाद मुझे एक अजीब व गरीब हकीकत का एहसास हुआ मेरे इस तरह हर हरदम तशन्नु में रहने से गदले पानी और काई जमी फिसलने दीवारों में कुछ भी तब्दीली न आती थी गदले पानी का फैलाव भी वही था फिसलनी दीवारों में जमी तहदार काई के इत्मीनान में भी कुछ फर्क न आया था पानी ने भी ये न जाना था कि मैं इससे एहतराज करता हूँ तो वो जरा परे हट जाए और न ही मोटी काई अपनी जगह से सिर थी वो तो सिर्फ मैं ही था कि हर दम उनसे बचने की कोशिश में और भी आलूदा होता जा रहा था अफसाने के इस इकतेबास में खालिदा हुसैन अपने लाशोर में उठने वाले ख्याल को लिखती जा रही है ये शोर के रो की तरह एक बहाव है इसमें यह भी पता नहीं चलता कि ये किरदार इंसान है या कोई मेडक अफसाने के आखिर तक मुसनफा ने बिल्कुल भी कोई वजाहत की सगी नहीं की न किरदार का नाम का पता चलता है न ही किरदार के जेंस का आगे जाकर जो इशारे मिलते हैं उनसे ये तासर मिलता है कि ये एक मर्द का किरदार है तजरीदी अफसाने की खसूसियात यूं बयां की जा सकती हैं तजरीदी अफसाने खारिज से अपनी तोज्जो हटा कर बातिन की दुनिया की तरफ ले जाते हैं तजरीदी अफसानों ज़हन और इरफान ज़ात पर ज्यादा जोर दिया जाता है तजरीदी अफसाने में लघवी मानी सिर्फ इशारा देते हैं तजरीदी अफसाना इंसान की दाखिली और नफ्सियाती कैफियत का, का इजहार होते हैं तजरीदी अफसाना लिखने वाले तकनीकी तौर पर यह महसूस करते हैं के प्लाट या तो सिरे से होती ही नहीं और अगर होती भी है तो इसकी हैसियत सानवी भी होती है सामीने कराम उम्मीद है कि इस मिसाल और तमहेज से आप तजरीदियत के बारे में कुछ जानने और समझने के काबिल हो चुके होंगे बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज